अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो ये हमारे पास करोला आई है 2024 मॉडल 3 सिलेंडर। ये स्टार्टिंग नहीं हो रही इस गाड़ी की, तो बंदा बहुत परेशान है। आया था हमारे पास तो हमने इसका सब कुछ चेक किया, तो आए आपको दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है इसका। देख रहे हैं जादू इश्तराक ला। तो ये मैं OBD लगाने लगा कंप्यूटर वाली। तो इसे सबसे पहले डायग्नोज करते हैं। स्टार्टिंग नहीं हो रही इसकी, तो ये देखें बगैर उसके जो है ना इश्तराक के गाड़ी की लाइटें नहीं आती मीटर की। देख रहे हैं अभी बाहर इश्तराक लगाई है तो गाड़ी की लाइटें आ गई हैं। चले आपको डायग्नोज करके दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा। टोयोटा रीड करेंगे। देखें ये प्रॉब्लम आ रही है। देखें ब्लिंक आ रही हैं लाइटें। तो स्कैन हो रहा। मैनुअली चेक करना पड़ेगा। ये कोड चेक करते हैं। ये देखें कोड आ रहा है U0100 लॉस्ट कम्युनिकेशन विद ECM PCM। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि इसके ECM यानी कि कंप्यूटर में प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको दिखाते हैं इसका ECM। ये देखें ये फ्यूज़ वगैरह मैंने सारे चेक कर लिए हैं तसल्ली से। तो ये ECM है, इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। तो इंशाल्लाह इसे खोलेंगे और रिपेयर करते हैं इंशाल्लाह। तो फिर आपको दिखाएंगे। करंट भी नहीं आ रहा कोयलों में कहीं पे भी। तो ऐसे ही ये मिली बहुत ही गर्म हो रही है गाड़ी एजेंसी की। तो इसका भी हेड का प्रॉब्लम था और सही किया। अभी इसका हरारा जो है उस पे खड़ा हुआ है।